नमस्कार। मुंबई की बिल्डिंग पर यह स्टंट आपकी धड़कन बढ़ा देगा। वायरल वीडियो में आप देख सकते हैं कि एक लड़का स्टंट करते हुए ऊंची बिल्डिंग की रेलिंग तक आता है। इसके बाद वहां से कैमरे के जरिए इमारत की ऊंचाई को दिखाता है। वीडियो में आप देख सकते हैं कि बिल्डिंग काफी ऊंची है और एक हाई राइज बिल्डिंग साथ में ही है। इसी के बाद वो कुछ ऐसा नजारा सामने आता है जिससे देख सभी के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। इसे देखकर मानो हर कोई हक्का बक्का रह जाएगा। इसी दौरान दूसरा लड़का बिल्डिंग की रेलिंग पर दौड़ते हुए अचानक सामने वाली बिल्डिंग की छत पर छलांग लगा देता है। एक पल के लिए तो ऐसा लगता है कि वो नीचे गिर जाएगा, लेकिन हैरानी की बात यह है कि दो इमारतों के बीच के गैप को ये लड़का आसानी से पार कर जाता है। दोस्तों, इस तरीके का स्टंट नहीं करना चाहिए, इससे जान भी चली जा सकती है। आप देख रहे हैं एसपी अपडेट यूट्यूब चैनल। महाराष्ट्र, मुंबई और मुंबई लोकल ट्रेन की सभी ताजा खबरें पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। थैंक यू।